राधे राधे, जय गौरी गोपाल। आज रास्ते में ये छोटी सी ना ये पक्षी है, ये हमें रास्ते में मरा हुआ प्राप्त हुआ। मृत्यु हो गई, ना जाने किस कारण मृत्यु हो गई, भगवान जाने। ये पक्षी रास्ते में मरा हुआ प्राप्त हुआ, तो अब इनका अंतिम संस्कार विसर्जित किया जाता है। देखिए, इंसान हो या पक्षी, हर जीव को ये धरती में आना भी है और धरती छोड़ के, इस धरा को छोड़ के जाना भी है। पता नहीं कब कौन चला जाए, इसलिए अच्छे से रहा करिए, प्रेम से रहा करिए। इन पक्षियों को भी क्यों मारा जाए, पता नहीं किसी ने मार दिया होगा या कोई बीमारी से चली गई, भगवान जाने। लेकिन हम भी किसी पक्षी को क्यों मारें, किसी की हत्या क्यों करें? हम अपने माथे पे किसी की हत्या क्यों लिखें? क्योंकि यदि माथे पे हत्या लिखी है